क्या सच में कोलगेट के अंदर से ये अजीब सा गैजेट निकलता है? दरअसल ये बंदा YouTube पर एक वीडियो देखता है जिसमें दिखाया जाता है अगर हम कोलगेट को काटते हैं तो उसके अंदर से ये अजीब सा गैजेट निकलता है। लेकिन इस बंदे को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता। तो ये बंदा भी एक कोलगेट ले आता है और इसको बीच से काट देता है और इसका कोलगेट निकालने लगता है। लेकिन क्या इस कोलगेट के अंदर से वो अजीब सा गैजेट निकलेगा या फिर नहीं, वो देखने से पहले अगर आप भी कोई फूले हुए इंसान नहीं, अपने शरीर के हिसाब से बिल्कुल ठीक हो, तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। याद रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो अपने शरीर के हिसाब से बिल्कुल ठीक, कोई फूला हुआ इंसान नहीं। लास्ट में आप लोग देख सकते हो इस कोलगेट के अंदर से तो सच में ये अजीब सा गैजेट निकला जिसको लगाने के बाद कोलगेट कुछ इस तरीके से निकलता है।